हो गई हो, उसको हम दूसरे शब्दों में थ्रॉटल केबल भी बोलते हैं, जो लूज़ हो जाती है, जिसको आपको एडजस्ट कराना होगा किसी मैकेनिक के थ्रू या फिर खुद सेल्फ भी कर सकते हैं। दूसरे नंबर पर आता है हमारा फॉल्टी फ्यूल सप्लाई। हो सकता है कि दोस्तों आपके गाड़ी में फॉल्टी फ्यूल सप्लाई हो, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी को प्रॉपर फ्यूल नहीं मिल पा रहा हो, तो उसके निवारण के लिए आपको क्या करना होगा कि अपने कार्बोरेटर के जो वेंट होल हैं, टैप्स हैं, उनको क्लीन कराना होगा। तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे चॉक्ड एयर फिल्टर की। हो सकता है दोस्तों आपकी गाड़ी का जो एयर फिल्टर है वो पूरी तरीके से चॉक्ड हो गया हो, तो जिसके लिए आपको उन एयर फिल्टर को क्लीन कराना पड़ेगा। अगर ज़रूरत पड़े तो उसको रिप्लेस भी करवाइए। चौथे नंबर पर हम चेक करेंगे लूज़ कार्बोरेटर माउंटिंग। हो सकता है कि आपकी कार्बोरेटर की जो माउंटिंग है वो लूज़ हो गई हो, उसको एक बार मैकेनिक्स के पास ले जाकर उसको चेक कराइए और जितनी भी माउंटिंग लूज़ हैं उनको प्रॉपरली टाइट कराइए। फिफ्थ नंबर पे हो सकता है कि ब्रेक एडजस्टमेंट टू टाइट। हो सकता है दोस्तों आपकी गाड़ी में जो ब्रेक लगे हैं रियर या फ्रंट वो पूरी तरीके से टाइट हों, जिसकी वजह से आपको पुअर पिकअप की समस्या को फेसिंग करना हो, तो उसको एक बार मैकेनिक के पास ले जाइए और उसको दोबारा रीएडजस्ट कराइए। सिक्स्थ नंबर पे हमें चेक करना होगा कि रियर चेन एडजस्टमेंट टू टाइट। हो सकता है कि आपकी जो रियर चेन है वो बहुत ही ज़्यादा टाइट हो गई हो, जिसकी वजह से आपको ये समस्या फेसिंग करनी पड़ रही है, तो आप एक बार अपनी रियर चेन की रीएडजस्ट कराकर प्रॉपरली चेक कीजिए। 8वें नंबर पर हम बात करेंगे क्लच स्लिपिंग की। हो सकता है कि आपकी गाड़ी में क्लच स्लिपिंग की वजह से पुअर पिकअप की समस्या रेगुलरली आ रही हो, तो आप एक बार जाकर अपनी गाड़ी को मैकेनिक्स के पास लेके आप अपनी केबल का फ्री प्ले को चेक कराइए और उसको एडजस्ट कराइए अगर दिक्कत है तो उसमें। 8वें नंबर पर हमको चेक कराना होगा अंडर इन्फ्लेट टायर्स। अगर आपकी गाड़ी में टायर का जो प्रेशर है कम है स्पेसिफिकेशन के हिसाब से, तो आप अपनी गाड़ी का प्रेशर करेक्ट कराइए और अपने जो इन्फ्लेटेड टायर हैं उनको ठीक कीजिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आपको जो एक्चुअली गाड़ी में जो मेजर प्रॉब्लम आती हैं उन प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने का तरीका समझ में आ गया होगा। आगे मिलते हैं और नई जानकारी के साथ। हमारे यूट्यूब चैनल शिवम बुलेट बाबा को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आपका दोस्त शिवम बुलेट बाबा, धन्यवाद।